पा धा पा म प म ग रे सा। शहद और तुलसी गले के लिए बहुत ही गुणकारी हैं। इसीलिए हिम हर्बल कफ सिरप, जिसमें है शहद, तुलसी, पुदीना, कपूर, अडुलसा, जेठीमध, कंटकारी, सूंठ, बहेड़ा और कच्ची हल्दी जैसी अनमोल जड़ी बूटियां खांसी, सर्दी, गले में खराश और साधारण एलर्जी में भी राहत पहुंचाए। वाह वाह, तो फिर गाना हो जाए। हाँ हाँ जरूर। हिम हर्बल आयुर्वेदिक कफ सिरप, वर्षों से भरोसेमंद, लागी रे लागी, लागी रे लागी, लागी रे लगन।